साइकिल। हाँ, क्या नाम आपका? पांडे जी। है पांडे जी। पांडे जी। ऐसा पांडे जी, आपकी जो साइकिल है ना, हाँ, ऐसी भिवानी में दूसरी मिला को नहीं। अच्छा। हाँ, यो मॉडल एक के है बस पूरी भिवानी में। अच्छा। हाँ, और ये ब्रिज गोपाल जी ने नीलम के पैडल डाल दिया आपकी साइकिल में। हाँ, ये पैडल भी टॉप क्वालिटी के हैं। वाह जी वाह, ब्रिज गोपाल जी कमाल कर दिया। अब पांडे जी क्या खाएंगे? बीड़ी पियेंगे? अच्छा, वाह जी वाह जी। देखो पांडे जी को बीड़ी पीने का शौक है। अब इसका बॉन्ड निकालेंगे भाई, रिम का पूरी की पूरी ताड़ी चेंज करनी पड़ेगी। तो पांडे जी, बीड़ी का शौक कब से आपको? बीड़ी का शौक अंदाजा कै साल के थे जब आप बीड़ी पीने लग गए थे? कै साल के?